नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र गुप्ता। एक बार फिर स्वागत है। ये जो केस है लगभग 8-10 साल के बच्चे का केस है। इसके जो पिता हैं वो खाड़ी देशों में नौकरी करते हैं और मेरे YouTube के चैनल को देखकर मुझसे अपना इलाज करवा चुके हैं। पहले ही उनको काफ़ी आराम आया था और मेरे प्रति उनकी श्रद्धा बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वो जो भी बीमारियां थी उनकी मेरे इलाज से ठीक हो गई थी। इसी कारणवश उन्होंने अपने बच्चे का वीडियो बनाकर मुझे भेजा है, ताकि मैं किसी भी तरह से स्वयं को डिस्टर्ब महसूस न करूं। ये उनकी श्रद्धा का इंडिकेशन है। वीडियो के साथ ही अपनी आवाज़ में बच्चों के हालचाल का विवरण भी भेजा है और मुझसे तुरंत ही बच्चे के लिए दवाई देने की प्रार्थना करी है। क्योंकि ये मेरे केस टेकिंग के तरीके को जानते हैं, तो इसलिए जो कुछ भी सवाल जवाब इन्होंने बच्चे से करे हैं उसी संदर्भ में करे हैं, ताकि बच्चे की मानसिक अवस्था को अच्छे से मुझ तक पहुंचाया जा सके। लेकिन किसी कारणवश मैं बच्चे का वीडियो उस दिन और उससे अगले दिन भी देख नहीं पाता हूँ, क्योंकि नॉर्मली जो भी पेशेंट है या कुछ भी, मेरा टाइम इतना व्यस्त हो जाता है तो मैं बहुत बार व्हाट्सएप के मैसेज नहीं देख पाता हूँ। तो उन्होंने मुझे फिर संदेश भेजा अगले दिन। यहाँ पर इस संदेश को मैं तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। संदेश रात 9:53 पर मेरे पास आया है। सर, क्या हुआ? जवाब नहीं दिया आपने। बहुत देर से इंतजार कर रहा हूँ। बच्चा तकलीफ में है। अब मैंने इस मैसेज को रात 10 बजे देखा, फिर इसका वीडियो देखा। अब उस समय मुझे कुछ और भी बहुत आवश्यक कार्य करने थे, इसी कारण से मैं इसको फोन करना नहीं चाह रहा था। और बच्चे का वीडियो और पिता का जो संदेश है दोनों काफ़ी साफ हैं, इसलिए पूरा केस टेकिंग तो उससे मेरा हो ही गया था। तो इसी कारण से मैंने बच्चे का वीडियो और पिता की आवाज़ दोनों का संदेश सुनकर इसके लिए दवाई का चुनाव कर लिया और इसको मैसेज कर दिया कि अभी बच्चे को आप HIS-30 की एक खुराक हर 15 मिनट में 3 बार दे दो। लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि 3 बार ही देनी होती है, आप 1 बार भी दे देंगे तो भी सफिशिएंट होता है। तो ये 3 बार हम सिर्फ इसलिए दे देते हैं कि अगर गलती से कोई 1 बार वो कोई दवाई का इफेक्ट ना आए तो 2 बार 3 बार दे दें। 4 बार 6 बार 10 बार भी दे देंगे तो एक ही खुराक होती है। तो उसमें इस डिस्प्यूट में नहीं पड़ना कि आपको 3 बार क्यों दी, 2 बार क्यों दी, मिनिमम डोज क्यों नहीं की। तो जब भी उस बच्चे के ऊपर, मरीज के ऊपर दवाई का असर शुरू हो जाए तभी हमें दवाई बंद कर देनी होती है। वही मिनिमम डोज होती है, चाहे वो 1 खुराक के बाद हो चाहे वो 50 खुराक के बाद हो। कुछ 3 खुराकें देनी है। अगर बच्चे को इस दवाई से आराम ना लगे तो फिर 35 मिनट के बाद मुझे फ़ोन करके बच्चे का हालचाल बताना। अब 35 मिनट कोई ख़ास बात नहीं है, ये सिर्फ मैंने इसलिए उसको 35 मिनट लिखे हैं कि ताकि मैं जो भी कुछ मेरे को ज़रूरी काम थे उस समय मैं निपटा लूँ, क्योंकि मेरा जो अटेंशन था उन कामों में फंसा हुआ था। और फिर उसके बाद अगर आराम नहीं आएगा तो फिर पेशेंट से और दोबारा जो भी मेरे को ज़रूरी सवाल करने हैं उन्हें करके मैं अच्छी दवाई इसके लिए दे पाऊंगा। तो बच्चे के पिता ने इस संदेश को पढ़कर बच्चे को HIS-30 खिला दी, परंतु उसके बाद उस रात पिता का और कोई संदेश मेरे पास नहीं आया। लेकिन अगले दिन सुबह 11 फरवरी 2022 शाम 6:48 को पिता ने बच्चे का दूसरा वीडियो बनाकर भेजा। इसमें बताया कि HIS-30 देने के बाद बच्चे को तुरंत ही आराम आ गया था। इस कारण से उसने मुझे फ़ोन नहीं किया था। अब इतनी शीघ्रता से जो HIS-30 से इसकी खांसी सही हुई, तो इसी कारण से मैंने इस केस का आप सबके साथ साझा करने का फैसला किया और पिता से बच्चों के
दोनों वीडियो और पिता की आवाज को अपने वीडियो में सम्मिलित करने की इजाजत मांगी। पिता ने ये इजाजत तुरंत ही प्रदान कर दी अपना संदेश भेजकर। मैं बच्चे का ये वीडियो और आपकी आवाज़ जो भी मैसेज आपने किए सभी को अपने YouTube के लिए वीडियो बनाने के लिए यूज़ करना चाहता हूँ। अगर आपकी इजाज़त है तो मुझको अपनी परमिशन वॉइस मैसेज में भेज दो। जी हाँ सर, आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। वैसे भी मैं ही बताने वाला था आपको कि आप यूज़ कर सकते करके। बिल्कुल बिल्कुल मेरी तरफ से पूरी परमिशन है आपको। मैं आपको फॉलोअप का भी वीडियो भेजा दूंगा, मेडिसिन खाने के बाद बच्चा अभी कैसा है, ताकि उसका रिजल्ट का भी वीडियो बेहतर रहेगा। जो कुछ भी मैंने आपको ऊपर जानकारी दी है, अभी तक जो कुछ बताया वीडियो में, वो सभी आप लोगों के साथ में साझा करूंगा ताकि आप इस मेडिसिन को अच्छे से समझकर अपने मरीजों पर भी सफलतापूर्वक उपयोग कर सको। यही मेरे वीडियो बनाने का मकसद भी होता है। अब ये केस इस बात का बिल्कुल स्पष्ट प्रमाण है, प्रूफ है कि अगर रोगी के लिए सिमिलिमम ढूंढने के लिए बीमारी के लक्षणों को ध्यान में न रखकर केवल रोगी की वर्तमान मानसिक अवस्था को ही ध्यान में रखा जाए तो रोगी को उस समय कोई भी तकलीफ हो, कोई भी बीमारी, वो ठीक हो ही जाएगी। अगर ठीक होने लायक बीमारी है तो। अगर बीमारी इस स्टेज तक बढ़ी हुई है, बॉडी इतनी स्टेज तक खराब हो चुकी है कि वो रिपेयर नेचर नहीं करती, तो फिर वहां कुछ नहीं होगा। उस अवस्था में सिमिलिमम केवल उसको थोड़ी राहत प्रदान करेगी। तो इसी कारण से जो हमारी होम्योपैथिक बुक्स हैं, थेरेपेटिक की जो भी पुस्तकें हैं, वो बिल्कुल अनावश्यक हैं और भ्रामक हैं, यानी यूजलेस हैं और बहुत सारे डाउट और मिसगाइड क्रिएट करती हैं, मिसगाइड करती हैं। तो इन थेरेपेटिक की पुस्तकों के कारण ही जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स होते हैं, चिकित्सक होते हैं, उनका ध्यान रोगी की मानसिक स्थिति को समझने की तरफ नहीं जाता है, क्योंकि वो थोड़ा मुश्किल काम होता है। और दवाई का चुनाव फिर वो रोग जो भी बता रहा है, जैसे खांसी है, कब आती है, क्यों हुई, कैसे हुई वगैरह पे ही चला जाता है और उन्हीं लक्षणों के आधार पर वो फिर मेडिसिन देते हैं। पर ये तरीका बिल्कुल गलत है और होम्योपैथी के जो वास्तविक सिद्धांत हैं उनके पूरी तरह से विरोध में है। तो जब विरोध में होगा तो होम्योपैथी के लिए निश्चित रूप से ये विनाशकारी है। इसी कारण से हम होम्योपैथी को बहुत अच्छे से समाज में नहीं स्थापित करा पाए हैं, क्योंकि होम्योपैथी का सिद्धांत यही है कि आप मरीज का इलाज करो, ना कि मर्ज का। अब मरीज ही सही हो गया तो मर्ज कहाँ रहेगा उसके अंदर। तो मरीज का इलाज करने का मतलब है कि उसकी वर्तमान मानसिक अवस्था के आधार पर रोगी को दवाई दो। अब ये जानकारी दे दी है मैंने, अब मैं आपको इस बच्चे का वीडियो दिखाता हूं और जो भी बाकी की बातें इस केस के माध्यम से आपको समझाना चाहता हूं वो सब मैं वीडियो के अंतिम भाग में करूंगा। मेरी मुट्ठी में क्या है, नन्हे मुन्ने बच्चे तेरी मुट्ठी में क्या है। अच्छा रुक जाओ। अच्छा रुक जाओ। खांसी कौन से टाइम पे आ रही है आपको? जब यहाँ पर मिर्ची जैसा जल रहा और जब खांसी आ रही, तो एक बार खांस के खामोश बैठो, बार बार क्यों खांस दे उसको? वो एक बार जले तो छोटी छोटी चीजें वो पक जल रहा। जब तक वो चीजें पूरे नहीं होते जब तक खांसी आते नहीं। अच्छा आप 3-4 बार खांसी बाद आराम मिल रहा? नहीं, जितने गोल छोटे है ना, हाँ छोटे है जैसा लग रहा है वो पप जितने हैं वो पुट्टे, तो जितने पुट्टे
उतनी खांसी आए। हाँ, फिर क्या फिर कई को रोक दे रहे खांसी 4-5 बार खांस के वो रुक जा रही, वो खुद रुक जा रही, खुद रुक जा रही। खुद आ रही खुद रुक जा रही, हाँ ऐसा हो रहा। आराम बोल रहा खांसी रुकने के बाद, हाँ पहले ऐसा गुल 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 बोल के खांसी आ रही। हाँ। खांस से टाइम पे क्या क्या हो रहा? अब जो है ये है ना, ये खुले तो एकदम फट खुले तो पटाखे की आवाज आती है, फट रॉकेट 2 टुकड़े होती है फटती में, वैसे 2 टुकड़े होके फूट रहे फट फट फट। तो फिर टीवी बंद करो देखा। खांसी आ रही। हाँ, दिमाग में क्या चल रहा? दिमाग में कुछ आ रहा? खांसी को लेकर कुछ आ रहा दिमाग में? कुछ भी नहीं आ रहा? ऐसा क्यों हो रहा होगा वगैरह ऐसा कुछ? वैसा तो आ रहा, क्या आ रहा? ऐसा क्यों हो रहा? और क्या आ रहा? मेरे को आइसक्रीम नहीं खाना था, ठंडे चॉकलेट्स नहीं खाना था, वैसे आ रहा। मतलब वो खाने की वजह से आ रहा, बल्कि बार बार दिमाग में आ रहा। गलती हो गई आपसे, नहीं करना था ऐसा बोल के आ रहा। हाँ अच्छा, ठीक है बेटा। हाँ हेलो सर, कैसे हैं सर आप? हाँ मैं तो बहुत अच्छा हूँ। मेरा ये लड़की की वीडियो है, 7 साल का है। इसको 2 दिन से बैक टू बैक जो है ना वो खांसी आ रही है। यहाँ पर के एलोपैथिक डॉक्टर से मैंने कंसर्न किया तो वो एक कॉफ सिरप दिया और इंजेक्शन दिया, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो ये बच्चा जो है ना बस फिज़िकल सिम्टम्स में तो यही खांसी बैक टू बैक है। माइंड के हिसाब से ये बच्चा 2 चीज़ें बहुत बोल रहा है। एक चीज़ तो आपको वीडियो में एंड में दिखाई देगा कि वो क्या बोल रहा है। दूसरी चीज़ जो वीडियो में नहीं है, वो अपनी माँ को 3-4 बार बोल चुका, आँखों में पानी ला कर कि ऐसा मुझे ही क्यों हुआ होगा, ऐसा करके आँखों में पानी लाकर रोकर 3-4 बार अपनी माँ को कहा। मैंने पूछने पर वीडियो में ये नहीं बताया, लेकिन ये अपनी माँ से कहा 3-4 बार। और बाकी चीज़ें तो आप वीडियो में देख सकते हैं। ज़रा देखिए, मैं कॉल इसलिए नहीं कर रहा, शायद आप बिज़ी होंगे। ज़रूरत पड़े पर आप कॉल करिए, मैं बच्चे से बात कराता हूँ अगर ज़रूरत पड़े तो, नहीं तो प्रिस्क्रिप्शन दे दीजिए, मैं दवाई खिला दूँगा। थैंक यू सर। बच्चे को हाइसैमस 30 की हर 15 मिनट के बाद 3 डोज दे दो। अगर 35 मिनट में रिलीफ ना आए तो फिर मुझे फ़ोन कर लेना, ताकि मैं आपको अच्छे से केस को देख सकूं। धन्यवाद। इस वीडियो में बच्चे और पिता की आवाज़ बिल्कुल साफ सुनाई दे रही है, तो इस कारण से मैं जो वीडियो की जो व्याख्या है, जो वो कुछ बोल रहा है बच्चा और पिता, उनको मैं अपनी आवाज़ में दोबारा रिपीट नहीं करूँगा, क्योंकि वो गैर जरूरी होगा। अब इस औषधि का चुनाव करने के लिए मैंने किसी भी रिपर्टरी का प्रयोग नहीं किया। इसमें अपने दिमाग में हाइसैमस की जो छवि मेरी बनी हुई है, उसी के आधार पर दवाई का चुनाव किया गया था। तो इस तरह की छवि हमें हर औषधि की बना लेनी चाहिए, समझ लेनी चाहिए कि ये औषधि की प्रकृति क्या होती है। तो फिर हम बहुत सहजता से और सुगमता से हर रोगी के लिए सटीक दवाई का चुनाव बहुत शीघ्रता से कर पाएंगे। परंतु अब केस को आपको समझाना है, तो केस को समझाने के लिए रूब्रिक ही एक विश्वसनीय आधार है। इसी कारण से मैं इस केस को अच्छे से समझ आने वाले रूब्रिक यहां लिख रहा हूं, यहां आपको बता रहा हूं। ये रूब्रिक कुछ हैं जिनको आप प्रयोग कर सकते हैं इस केस को समझने में। कंप्लेनिंग इंजरी ऑफ इमेजिनरी, डेलीरियम कॉमिकल, डेलीरियम गे चीयरफुल, डेलीरियम लाफिंग, delirium wrong of imagined wrong, delusion wrong, done wrong, he has done wrong, high spirited, laughing, ludicrous, everything seems। तो अब इन रूब्रिकों को हम समझने का प्रयास करते हैं।
जब तक ये समझ नहीं आएंगे तो वीडियो बनाने का कोई फायदा नहीं होगा। अब जो कुछ मैं समझा रहा हूं वो हायस एहमस इस केस के संदर्भ में समझा रहा हूं, लेकिन यही संदर्भ आप और इसको थोड़ा समझ लोगे तो ये आसानी से आप दूसरे केसेस में भी और दूसरे हालात में भी लगा सकते हो। इसका जो मेन रूब्रिक मैंने लिया वो है कंप्लेनिंग इंजरी ऑफ इमेजिनरी। तो इमेजिनरी का मतलब क्या होता है? पहले हम इसका हिंदी रूपांतरण अगर करते हैं तो इसका मतलब हुआ कि व्यक्ति किसी काल्पनिक क्षति यानी नुकसान होने की वो शिकायत करता है कि मुझे ये हो गया, उसकी वजह से ये हो गया, इसकी वजह से ये हो गया। तो अब काल्पनिक शब्द का अर्थ है कि जो केवल व्यक्ति के अपने विचारों में है परंतु वास्तविकता में घटित अभी नहीं हुआ है। जब व्यक्ति क्षति यानी इंजरी की बात कर रहा है, इंजरी की शिकायत कर रहा है, तो वास्तव में उसके अपने कैलकुलेशन के हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से उसको क्षति हुई है, तभी उसके लिए बिल्कुल सत्य है। जब उसको क्षति महसूस हो रही है तो और कंप्लेन कर रहा है तो कंप्लेन किससे करेगा? कंप्लेन तो उसी से करेगा जो शिकायत का समाधान दे सके। तो इसलिए वो ऐसे लोगों को ही बताएगा कि जो जैसे डॉक्टर है या जो भी उसके घर में बाहर जो भी उस कंप्लेंट का निवारण कर सके। जैसे आप टेलीफोन की कंप्लेंट टेलीफोन डिपार्टमेंट करोगे, इनकम टैक्स की अपने इनकम टैक्स में करोगे, ऐसे अलग अलग जगह कंप्लेंट की जाती है ताकि आपके उस नुकसान का निवारण हो सके। तो इसी कारण से ये अपनी खांसी को ठीक करने के लिए दवाई मांग रहा है। ये बच्चा कह रहा है कि उसको आइसक्रीम नहीं खाना था, मुझको चॉकलेट नहीं खाना था। मतलब कि इन दोनों चीजों को खाने से इसका नुकसान हुआ है, मतलब खांसी हुई है उन आइसक्रीम और चॉकलेट की वजह से। ये इसकी अपनी सोच है, ना कि पिता की सोच है। तो इसलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो इसी को हमने लिया है कंप्लेनिंग इंजरी अबाउट इमेजिन। अब इसी भावना से जुड़ा हुआ दूसरा रूब्रिक है डेल्यूजन रॉन्ग डन रॉन्ग ही हैज। मतलब हुआ कि उसने कुछ गलत कर दिया है। तो मतलब जो कार्य गलत का मतलब क्या होता है ये समझना जरूरी है कि जैसे अगर आप क्वेश्चन पेपर में जो अभी क्वेश्चन आया है उसका कुछ और उत्तर लिखे जो पूछा गया उसके अलावा, तो फिर वो रॉन्ग आंसर होगा। तो रॉन्ग आंसर होने से आपके मार्क कटेंगे। तो यानी रॉन्ग करने से हमेशा नुकसान होता है या उसकी संभावना होती है, कुछ ना कुछ गड़बड़ उससे होता है, तभी उसको रॉन्ग कहा जाता है। अब ये रॉन्ग बाय मिस्टेक हो सकता है या जानबूझ के भी हो सकता है। तो अगर बाय मिस्टेक हुआ है तो उसमें ये रूब्रिक लगता है। अगर बाय मिस्टेक ना होके जानबूझ के किया है तो वो रॉन्ग नहीं होता, वो बल्कि प्लानिंग होती है। तो यहां इसका मतलब है कि ये अनजाने में किया गया। अगर इसको पता होता कि मैं आइसक्रीम खाऊंगा और चॉकलेट खाऊंगा तो मेरे को खांसी होगी, निश्चित रूप से होगी, फिर भी ये खाता, तो फिर इसको रॉन्ग वाला रूब्रिक नहीं लग सकता था, कुछ और लगता जो उसके स्वभाव के हिसाब से फिट बैठता। तो रॉन्ग का मतलब होता है कि जिस चीज को जिस ढंग से करा जाना चाहिए ताकि लोग अप्रूव करें, जो सही ढंग होता है वो ना करके इसने कुछ उसका उलट किया या बिल्कुल अलग कर दिया, तो जिससे उसको नुकसान हो गया। या किसी जैसे अब कोई व्यक्ति है, उसने कोई मकान खरीदा, बिना सोच विचार करे जल्दबाजी में उसने खरीद लिया क्योंकि ऊपर ऊपर से उसको वो सौदा अच्छा लगा। अब उसको बाद में पता चला कि अरे उसने तो ये बहुत महंगा खरीद लिया, या आसपास का अड़ोस पड़ोस अच्छा नहीं है, या उसमें ये खराबी है, या वातावरण अच्छा नहीं है। तो मतलब उसको लगा कि उसने ये मकान खरीद कर बड़ी गलत काम कर दिया है, इस मकान को खरीदने का फैसला उसका गलत है, ये उसने गलत किया है। तो ये गलत किया है उसको लग रहा है, पर वो किसी को कंप्लेंट नहीं कर रहा, इसलिए यहाँ रूब्रिक नहीं लगेगा वो। मतलब कि उसने मकान को खरीद कर गलती की, मतलब जो किया हुआ कार्य है उसको अगर गलत ढंग से किया जाए तो उससे नुकसान होना निश्चित होता है। इसलिए दोनों रूब्रिक एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और 1 मिनट में हाय सहमत दवाई बन जाएगी लोगों। पर अगर गलत किया जाने की ये भावना व्यक्ति के दिमाग पर बहुत ज्यादा हावी हो जाए तो वो बार बार उसी बात का जिक्र करता रहेगा, जहां भी जाएगा, जहां भी बैठेगा वही कर देगा।
जहाँ तक कि जिस स्थान पर इस बात का जिक्र नहीं करना चाहिए वो उस स्थान पर भी उसकी उस गलती का जिक्र कर बैठेगा। मतलब कि उसने जो गलती की है, उसको जो गलत का एहसास हो गया है, तो वो उसके दिमाग पर हावी हो गया, इसलिए उस बार बार उसका वो जिक्र करता है। अब लोग कहते हैं यार जो होना था हो गया, छोड़, अब इसी को लेकर बैठा रहेगा क्या। परंतु इस व्यक्ति के मन पर अन्य लोगों की किसी भी बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, उसके बाद दिमाग से निकलता नहीं है कि ये मेरे से गलती हुई है, तो वो उस गलती का जिक्र करता रहेगा। अब जैसे तो उस गलती के प्रभाव ने इसके मन को पूरी तरह से जकड़ लिया है, ऐसी अवस्था के लिए सटीक रूब्रिक है डेलीरियम रॉन्ग ऑफ इमेजिन्ड, कि उसके साथ ये गलत हुआ। इसी का दूसरा रूप है कि सब लोग कह रहे हैं भाई अरे यार जो कुछ हुआ उसमें कोई खराबी नहीं है, जो कुछ हुआ वो ठीक ही है, पर इसको लग रहा है गलत है। परंतु इसको ये लगता रहता है कि उसके साथ कुछ गलत हुआ है, मतलब उसको नुकसान हुआ है, मतलब कि नुकसान का प्रभाव उसके मन पर बहुत गहरा होता है। तो इसी कारण से हायोसाइमस व्यक्ति किसी भी नए कार्य को करने से डरता रहता है, किसी भी नए डॉक्टर से इलाज करवाने से डरता है कि कहीं ये डॉक्टर उसको गलत दवाई ना दे दे। ऐसा स्वभाव 1 या 2 बार धोखा खाने के बाद ही बनता है, पहले नहीं होता है हायोसाइमस का ऐसा स्वभाव। मतलब कि एक औषधि के ज्यादातर रूब्रिक एक दूसरे से जुड़े होते हैं, किसी भी रूब्रिक को अलग से हम नहीं समझ सकते। मतलब अब अगर किसी व्यक्ति को किसी कारणवश नुकसान हो गया तो वो अगली बार उसी कार्य को सतर्कता यानी बहुत ही केयरफुली करेगा कि आगे वो गलती ना हो, या फिर उस कार्य को करना छोड़ देगा कि उसके बस का नहीं है। परंतु वो हमेशा डरता नहीं रहेगा उससे। तो ये व्यक्ति की समझदारी होती है कि अगला जो काम गलत है, अगर जरूरी है करना तो उसको सावधानी से करे या फिर ना करे। लेकिन अगर वो मूर्ख है तो वो बिना वजह करे भी हर काम से डरेगा कि यार इससे नुकसान ना हो जाए। तो ये हुआ फियर बिट्रेड ऑफ पेन, जो हायोसाइमस का बहुत इंपॉर्टेंट रूब्रिक है। तो हम कह सकते हैं कि हायोसाइमस व्यक्ति कुछ हद तक मूर्ख व्यक्ति होता है। इसी कारण से वो सही समय पर सही बर्ताव नहीं कर पाता है, जैसे कि आपके ऊपर के जो विवरण है उसमें देख लिया आपने। अब इस बात को हम कुछ दूसरे रूब्रिकों की मदद से भी समझेंगे। जैसे इसमें हमने लिया दूसरा हाई स्पिरिटेड, मतलब उसका मनोबल हमेशा ऊंचा बना रहता है। मतलब कि जो विपरीत परिस्थितियां हैं उसमें भी वो हार नहीं मानता, उसमें भी वो फाइट करता रहता है कि नहीं, इनको उसको लगता ही नहीं है कि ये विपरीत परिस्थितियों से मैं जीत नहीं पाऊंगा। तो बल्कि वो हालात का सही आंकलन ना कर पाने के कारण वो निराश ही नहीं होता, इसलिए उसका मनोबल ऊंचा होता है। अब जो ये हाई स्पिरिटेड की डेफिनेशन में बता रहा हूं, ये केवल हायोसाइमस के कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूं, और दूसरी दवाइयां भी हैं हाई स्पिरिटेड के रूब्रिक में। तो ये उन लोगों की हाई स्पिरिट होने की वजह कुछ और होती है जो उनके दूसरे रूब्रिकों में आपको मिलेगी, तो उनका जिक्र अभी मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ। जैसे आपने देखा भी कोई व्यक्ति रेस का कंपटीशन हो रहा है, सब लोग दौड़े पर ये किसी कारणवश पीछे रह गया, गिर गया, कोई मोच आ गई या कुछ हो गया, इतना समय इसका व्यर्थ निकल गया कि वो बहुत पीछे हो गया और बाकी सारे खिलाड़ी लगभग मंजिल तक पहुंच चुके हैं। तो अब कितना भी जोर लगा ले ये, पर उन रेस को नहीं जीत सकता। पर ये फिर भी पूरी जी जान लगाकर दौड़ता है, अपनी हार स्वीकार नहीं करता है। तो ये हुआ हाई स्पिरिटेड। पर ये हायोसाइमस नहीं है, एक उदाहरण समझा है हाई स्पिरिटेड का मैंने। अब दूसरा उदाहरण लेते हैं। जैसे मान लो किसी को कैंसर हो गया, परंतु इसको कोई डर नहीं लग रहा, इसलिए ना तो वो कोई सावधानी बरत रहा है और ना ही कोई इलाज करवा रहा है। अब लोग कह रहे हैं भाई ये बड़ी खतरनाक है, ये है वो है, पर इसके ऊपर कोई असर नहीं पड़ रहा, जैसे बिल्कुल मूर्ख आदमी है। उल्टा उल्टा कह रहा है ये, अरे कुछ नहीं होगा ना, ये कैंसर वेंसर कुछ होता नहीं है, ये सब तो डॉक्टरों के मरीजों को बेवकूफ बनाने के तरीके हैं। अब वैसे तो ये बातें ठीक नहीं है, सब जानते हैं कि कैंसर कितना खराब होता है, पर इसको अकल नहीं है उस बात को समझने की। तो हम कह सकते हैं कि हायोसाइमस जब तक कोई नुकसान नहीं उठा लेता तब तक वह इसी प्रकार की मूर्खतापूर्ण
हरकतें करता रहता है, इस मूर्खता के कारण अपना मनोबल बनाए रखता है और फिर वो अपना इलाज नहीं करवाता। जब उसको डर लगने लगता है कि अरे ये हो गया अब तो कराना पड़े, तब भागता है वो, फिर चारों तरफ भागता है वो। तो अगर हम इस बच्चे को देखें तो ये अपनी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा है, बार बार खांसी आ रही है इसको, और ये जान रहा है कि चॉकलेट और आइसक्रीम खाने जैसी गलत कार्य करने के कारण ही उसको खांसी हुई है, परंतु फिर भी वो हंस रहा है, गाने गा रहा है, और उसके चेहरे का हाव भाव जो है, जो बॉडी लैंग्वेज है, जो शरीर से हरकतें कर रहा है, तो उससे वो कोई बहुत इंटेलिजेंट बच्चा नहीं लग रहा है, बहुत समझदार बच्चा नहीं लग रहा है। तो उसकी जो ये मुस्कान है ये बिल्कुल मूर्खों वाली है। इससे संबंधित जो रूब्रिक हमने लिए हैं वो है डेलीरियम कॉमिकल, डेलीरियम गे चीयरफुल, डेलीरियम लाफिंग। मतलब ये तीनों रूब्रिक दर्शाते हैं, दिखाते हैं कि वो मूर्खतापूर्ण प्रसन्नता प्रकट कर रहा है। तो इसी मूर्खतापूर्ण प्रसन्नता को प्रकट करने के लिए वो तरह तरह की बचकानी अजीबो गरीब हरकतें करता है। अब ये जो अजीबो गरीब हरकतें कर रहा है तो इससे लोगों को बड़ा मजा आ रहा है, तो लोग इसको उनको देख के प्रसन्न हो रहे हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि ये पूरा ध्यान रखता है कि जो कुछ हरकतें वो कर रहा है सामने वाले उन हरकतों का मजा ले रहे हैं, यानी इसके हिसाब से वो बड़ा महान काम कर रहा है, बड़ा अच्छा काम कर रहा है, उसको वो एंजॉय कर रहा है अपनी उल्टी सीधी हरकतों से। तो इसीलिए इस व्यक्ति का जो ये आचरण है, जो स्वभाव है, इसको कहते हैं एंटिक्स प्लेइंग। मतलब जैसे एक जोकर होता है, वो सर्कस में जानबूझकर उल्टी सीधी हरकतें करता है, वो प्लान्ड होती हैं सारी की सारी ताकि लोग हंसें और लोग उसकी हरकतों का मजा लें, ये उसकी मंशा होती है। पर यहाँ ये जोकर नहीं है, पर जैसा भी आचरण कर रहा है पर उसमें मजा इसको आ रहा है। अब मान लो कुछ ऐसा भी होता है कि वो इन हरकतें जो कर रहा है वो उसको ये अंदर से डिजायर तो होगी ना, तभी तो वैसी हरकतें कर रहा है, और करके उसको लग रहा है कि मैं ये अच्छा काम कर रहा हूं, मतलब मैं ये कर सकता हूं। तो इसका जो ये रूब्रिक है वो है डेल्यूजन हर्ली क्विन ही इज। मतलब कि उसको दूसरों की हंसाने की, दूसरों को मजा देने की कैपेसिटी उसके पास है, उसको उस हंसाने की कैपेसिटी को ये अपना गुण समझता है, अपनी कमजोरी नहीं समझता। उसको लगता नहीं है कि वो मूर्ख है। कॉमेडियन के लिए लागू नहीं होता है रूब्रिक कि भाई जो कॉमेडी के शो करते हैं, फिल्मों में नाटकों में काम करते हैं, कॉमेडी का रोल करते हैं, तो वो नहीं है ये इसकी नेचर है। मतलब इसकी हरकतें ही ऐसी होंगी कि सब लोग हंसेंगे। तो ये शो करने के लिए नहीं कर रहा। जो कॉमेडियन होते हैं वो जानबूझकर एक्टिंग करते हैं, ये एक्टिंग नहीं कर रहा है, ये इसको मजा आ रहा है अपनी हरकतों में इसलिए कर रहा है, जबकि रिटर्न के लिए नहीं कर रहा है, तो इसलिए ये नहीं है। अब हर्ली क्विन क्या होता है? हर्ली क्विन जोकर नहीं होता है। हर्ली क्विन एक ऐसा कैरेक्टर जब आप देखते हो उल्टी सीधी ढीली ढाली, एक बड़ी रंग बिरंगी बड़ी छापेदार सी ड्रेस पहनता है, सर पे टोकर लगा, जोकर की तरह के कैरेक्टर होता है जो वो हंसाने का काम करता है। एक नाटक का कैरेक्टर है ये, तो हम देसी भाषा में इसको जोकर से समझ सकते हैं, जबकि दूसरे लोग उसको मूर्ख समझते हैं और ये उसको अपना बड़ा समझ रहा है कि मैं कितने अच्छे काम कर रहा हूँ, ये एंटिक्स दिखा के लोगों को उल्टी पुल्टी हरकतें करके। तो पर लोगों पर इसका अच्छा इंप्रेशन नहीं होता है। लोग मजा तो ले रहे हैं पर वो इसको अक्लमंद नहीं समझ रहे बल्कि मूर्ख समझ रहे। मतलब हाय साइमस में मूर्खता इतनी ज्यादा होती है कि वो किसी भी स्थिति का सही आकलन कर ही नहीं सकता, इसलिए वह गलत जगह पर भी उसकी हंसी छूटती है। तो रूब्रिक है लाफिंग ल्यूडिकुरस, एवरीथिंग सीम्स ल्यूडिकुरस। मतलब जो कुछ भी चीज सामने दिख रही है, कोई घटना हो रही है, लोग बाग बैठे हैं, लोग बात कर रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, उस सबको इसको लगता है अरे ये तो, उसमें मतलब हंसी आती है उसको कि ये जो कर रहे हैं वो, पर वो हंसने वाला एक बात नहीं होती, वो गंभीर स्थिति है पर ये हंस रहा मूर्खों की तरह। तो इसलिए हर जगह गलत जगह पर भी हंस देगा जहां उसको नहीं हंसना चाहिए। मतलब कि वो अपनी हंसी को कंट्रोल नहीं कर पाता। अब ये बच्चा खांसी से पीड़ित है, अब इसके चेहरे से कहीं ये नहीं लग रहा है कि ये बहुत ज्यादा दुखी हो रहा है, पर खांसी आ रही है
पिता को केस भी दे रहा है और साथ ही साथ वो राइम्स गा रहा है, मुस्कुरा रहा है। तो ये है स्माइलिंग फूलिश। अब गाना गाने से खांसी आ रही है, बोलने से खांसी आ रही है, फिर भी राइम गा रहा है, तो ये क्या हुआ? सिंगिंग और हाई स्पिरिटेड। यानी इसको खांसी ने अपने कब्जे में नहीं लिया हुआ, खांसी इस पे हावी नहीं है, और ना इसको ये समझ आ रही है कि भाई खांसी है तो ना गाऊं, शांत बैठूं। पर ऐसी अकल इसको होती नहीं है। अब मेरे पास एक और मरीज आया था, काफी पुरानी बात है, जब मैंने प्रैक्टिस शुरू की थी। तो एक अडल्ट पेशेंट थे, पंडित जी थे, जो कथावाचक होते हैं, जो घर घर जाके कथाएं करते हैं। तो उसको खांसी थी, यही महीने से कथा करने में उसको दिक्कतें आ रही थी। तो मेरे पास आता है और उसने अपनी खांसी के बारे में मुझको बताया। अरे मुझे तो 3 महीने से खांसी हो रही है। अच्छा, तो क्या आप कब से हो रही? 3 महीने से। तो क्या होता है? अच्छा, नाम क्या है आपका? मेरा नाम पंडित। आप मेरा नाम? अच्छा पंडित जी। अच्छा, खांसी। अच्छा, मैं पूछता हूँ कितने दिनों से? तो अरे कितने दिन क्या, 3 महीने से हो रही है, 3 महीने से। अब उसको लग रहा है भाई, एक खांसी का इलाज करने के लिए मैं कैसी गैर जरूरी बातें कर रहा हूँ। मतलब ये कोई मेरी बातें ऐसी कोई चुटकुले उसको नहीं सुना रहा हूं, पर वो मूर्खों की तरह हंस रहा है, ठाके मार के मेरी जैसे दुकान ही उड़ा देगा। तो इस बात पर इसको इतनी जोर जोर से हंसी आ रही है। तो हमारा केस इससे पूरा हो गया। हमने खांसी के बारे में ज्यादा नहीं पूछा था, इससे 1-2 मिनट में काम हो गया। तो उसके लिए हमने जो रूब्रिक लिए वो है लाफिंग ल्यूडिकुरस, एवरीथिंग सीम्स ल्यूडिकुरस। दूसरा इम्बेसिलिटी, लाफ्स फॉर नथिंग। तीसरा है लाफिंग इम्बेसिलिटी। चौथा लाफिंग इमॉडरेटली, मतलब जितना उसको हंसना चाहिए उसके मुकाबले में बहुत ज्यादा हंस रहा है। लाफिंग ट्राइफल सेट, छोटी छोटी बात पे हंस रहा है। अरे पागल हो क्या जो बिना मतलब हंस रहे हो? लाफिंग लाउडली, तो लाउडली का मतलब ही है कि बहुत बहुत ऊंची आवाज में। लेकिन लोग आमतौर पे ऐसे नहीं हंसते हैं, तो ये मूर्खता का लक्षण है। हम हालात के हिसाब से अपनी जो भी स्थिति है, जो जगह है, उसके हिसाब से अपनी आवाज को कंट्रोल करते हैं, हंसने की आवाज को। तो हर जगह मूर्खतापूर्ण इतना तेज नहीं हंसते हैं। अब इन रूब्रिकों के आधार पर मैंने उसको हाई सहमस 30 दिया और उसकी खांसी 1 दिन में ही पूरी तरह समाप्त हो गई। और अगले दिन वो अपने और दोस्तों को लगाया, ये उनको बता के, देखो मैं एक बड़े मूर्ख डॉक्टर से आपको मिलवाता हूं, वो कैसे कैसे सवाल पूछता है। अब ये जो उसका बिहेवियर है उस बहुत ज्यादा मूर्खतापूर्ण है, क्योंकि जो डॉक्टर आपकी 3 महीने पुरानी खांसी को 1 दिन में ठीक कर पा रहा है, वो मूर्ख तो नहीं है। तो उसके प्रति तो कृतज्ञता होनी चाहिए, समर्पण होना चाहिए कि उसको एक इंटेलिजेंट डॉक्टर मिल गया है कि तो चलो वहां इलाज कराते हैं। पर वो इलाज कराने तो लाया है, पर वो मरीज, अरे ये बात उसने खुद ही बता दी बातों बातों में कि मैं इसको इसलिए लाया हूं अपने दोस्त को कि मेरे को आपकी बातों में बड़ा मजा आता है। तो बातों में मजा आ रहा है कि मैं कैसी मूर्खतापूर्ण बातें कर रहा हूं, पर ये उसको नहीं समझ आ रहा कि मैं इंटेलिजेंट हूं। मेरी इंटेलिजेंस से प्रभावित होकर नहीं आया है, पर मेरे इन सवाल से प्रभावित होकर आया। तो ये हाई सहमस की मूर्खता ऐसी होती है। तो हमने ये दवाई दी रोगी के व्यवहार पे, दोनों केस में, और दोनों केस में ही तुरंत उसको आराम आ गया। तो इसका मतलब है कि जब किसी भी केस में हम रोगी के स्वभाव पर दवाई का चुनाव करते हैं, सिमिलिमम करते हैं, तो तुरंत ही आराम आता है बीमारी में, चाहे बीमारी कोई भी हो। तो इसलिए जो थेरेपेटिक से इलाज किया जाता है उसमें इतनी जल्दी आराम नहीं आता है। कभी कभी आ जाता है क्योंकि वो एक्सीडेंटली, अनजाने में, जो डॉक्टर ने दवाई का चुनाव किया है उसके लक्षण मानसिक रूप से मिल जाते हैं, जबकि डॉक्टर को नहीं पता होता उनका। तो वो सोचता है कि मेरे फिजिकल से बड़ा आराम आया है, पर नहीं आएगा। ये सिद्धांत नहीं है, प्रिंसिपल नहीं है,
जो नेचर के प्रिंसिपल नहीं है वो आपको अच्छा रिजल्ट कभी नहीं दे सकते, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि प्राकृतिक नियमों के अनुसार चलती है, आपकी सोच के अनुसार नहीं चलती है। नियम यही है कि हम होम्योपैथिक सिमिलिमम रोगी के लिए ढूंढें, उस ना कि रोग के लिए। तो जब सिमिलिमम रोगी के लिए ढूंढा जाएगा तो रोग कोई भी हो चला जाएगा। तो इसलिए फिर थेरेपेटिक की जो किताबें हैं कि ये इस बीमारी में ये दवाई खाओ, फीवर रेमेडी है, कफ रेमेडी है, इंजरी रेमेडी है, दुनिया भर की ये मूर्खतापूर्ण किताबें लिखी गई हैं। इनसे नुकसान बहुत ज़्यादा होता है, इनको नहीं पढ़ना चाहिए। एक होम्योपैथ का पूरा ध्यान इस बात पे होना चाहिए कि मैं कैसे जो मेडिसिन है उसकी सूक्ष्म मानसिक अवस्था को समझ सकूं। अगर आप ऐसा कर पाएंगे तो रोगी के लिए सटीक दवाई कुछ ही सेकंड में ढूंढ पाएंगे, कुछ ही सेंटेंस में। तो ये सही तरीका है। फॉलोअप में पिता का संदेश आया था, सर कल रात में हायसैमस की 3 डोजेज डालने के बाद बच्चा सो गया। खांसी तो पूरी तरह कम नहीं हुई, पर मुझे समझ में आ गया कि मेडिसिन का सिलेक्शन सही है, इसीलिए मैं रेगुलर मेडिसिन एम्प्टी ग्लोब्यूल्स खाने को दी। खांसी धीरे धीरे कम हो रही है, बच्चा एक्टिव मोड में आ गया है। थैंक्स सर, धन्यवाद सर। अगर इम्प्रूवमेंट रुक गया तो फिर आपको इन्फॉर्म करता हूँ। ये बच्चे के पिता का संदेश है। अब पिता ने इसका एक वीडियो भेजा है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। हाँ हमजा, अभी आपकी खांसी कैसी है? थोड़ी थोड़ी देर के बाद आ रही। तो क्या कर रहे? हायसैमस 3 बार कल रात में खाया था। जब खांसी आ रही तो रोकने की कोशिश कर रहा तो रुक जा रही, लेकिन कभी कभी नहीं रुक रही। अच्छा, अभी आ रही तो क्या कर रहे? जब थोड़ी थोड़ी आ रही तो फिर वो थोड़ी आ रही, जल्दी आ रही, जल्दी चले जा रही। अच्छा, जो मैं वो शुगर पिल दिया था वो एक गोली खा रहे तब आ रही? हाँ। हाँ, अभी कैसा है? बिल्कुल ठीक है? ठीक है। अच्छा, दिमाग में वैसा कुछ आ रहा? कुछ भी नहीं आ रहा। अच्छा, खेलना दिल बोल रहा? हाँ। वेरी गुड। तो आशा है मुझे छोटे से केस के द्वारा हायसैमस का एक नया पक्ष जो अभी तक आपके सामने नहीं खुला था वो खुल गया होगा और आप इसको बहुत अच्छे से अपने क्लिनिक में लगा पाओगे। धन्यवाद। अभी आपको मैं सहयोग का जरूरी संदेश दे रहा हूं जो हर इंसान के लिए जरूरी है। मनुष्य किस अवस्था तक कुंडलिनी जागृति के बाद विकसित हो सकता है? यह है निर्विकल्प अवस्था। सहस्त्रार का क्षेत्र परमात्मा का क्षेत्र है। जब ब्रह्मरंध्र पूर्ण रूप से खुल जाता है तो स्वयं आपके अंदर ही स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं। कुंडलिनी जो जागृत हो चुकी है और जिसने आपको आत्म साक्षात्कार दिया है, वो आपके सिर के तालु भाग में एक सूक्ष्म छिद्र बनाती है, जिसके माध्यम से परमात्मा अपनी पूरी सूक्ष्मता को आपके मस्तिष्क से बरसाने लगते हैं। लेकिन यदि आप सहस्त्रार की दोनों ओर के गुब्बारों को दोनों ओर से दबाना प्रारंभ कर दे तो ये कभी खुल जाएंगे और कभी बंद हो जाएंगे, फिर कभी खुल जाएंगे और परमात्मा का चित्त आपसे हट जाएगा। आपको ये मालूम होना चाहिए कि यदि ऐसा कई बार होता है तो परमात्मा इसकी परवाह नहीं करते हैं। अतः आपको ही ये अवस्था प्राप्त करनी है और हम सभी को उस अवस्था मतलब निर्विकल्प अवस्था को प्राप्त करना है। इसके बाद आप आगे बढ़ते ही जाएंगे। निर्विकल्प के बाद आप नीचे नहीं आ सकते हैं। अतः आपको निर्विकल्प अवस्था को प्राप्त करना होगा। इसके लिए
किसी भी परिस्थिति को दोष देने का प्रयास न करें। अपने माता पिता, भाई, वातावरण, ये वो किसी को भी दोष ना दें। ये संदेश है श्री माता जी परम पूज्य निर्मला देवी जी का। ये उन लोगों के लिए संदेश था या है जो सहयोग करते हैं। जो सहयोग नहीं करते उनके लिए तो ये एक मैंने जो बनाया है जिज्ञासा के कारण दिया है कि ताकि वो इसको समझ सकें कि उसको क्या पाना है। अब सहस्त्रार क्या है? सबसे ऊंचे में सहस्त्रार का स्थान है। ये आपके सिर के ऊपर होता है, जो ब्रह्मरंध्र होता है, जो बचपन में नरम हड्डी जिसको हम एंटीरियर फोंटानेल बोलते हैं, वो ये सहस्त्रार चक्र है। ये कल्कि का अवतरण है। यहाँ पर कल्कि का मतलब है कलेक्टिव कॉन्शियसनेस, सामूहिक चेतना। और जितने भी सहयोगी हैं वही कल्कि के अंग प्रत्यंग हैं। यह कलयुग में ही आने वाला है और वह अवतरण शुरू हो गया है। और आप देख रहे हैं कि कितने सहयोगी संसार में हैं। ये सब श्री माता जी निर्मला देवी के संदेश हैं। इसीलिए मैं बार बार आपसे कहता हूँ कि आप सहयोग करिए और परमात्मा से अपना मिलन करो। यही आपके जीवन का एकमात्र लक्ष्य है। बाकी सारे काम का कोई मतलब नहीं है, वो सब इसी लक्ष्य को पाने के साधन मात्र है। धन्यवाद।